गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, हाउ आर यू? होप ऑल आर फाइन एंड सेफ एट होम. वेलकम इन आवर वीडियो स्टूडेंट्स. टुडे इन दिस वीडियो वी आर गोइंग टू डिस्कस बुक एक्सरसाइज ऑफ चैप्टर नंबर 5, दैट इज चेंजेस अराउंड अस. सो लेट्स स्टार्ट. फर्स्ट इज फील इन द ब्लैंक्स. नंबर 1, All irreversible changes bring a dash change in a substance. Students, irreversible changes, as you know that irreversible changes means wo changes which can't bring back to in original position, जिनको हम original position में नहीं ला सकते. That means irreversible changes are permanent changes. So answer is permanent changes. Number 2, a change in which the substance produced can get back to original form. वो चेंज जिसमें substance back अपने original form में जाता है, that is reversible change. Number 3, bending of iron rod is dash change. Students, bending of iron rod, rod को अगर आप bend करते हो, then उसमें कोई chemical change नहीं होता. Okay, so it is a physical change. Clear? You can write here physical change. You can write here also reversible change. आप reversible change भी यहाँ पर वैसे write कर सकते हो, because जैसे ही आप iron rod को bend करोगे, आप उसको दोबारा same position में ला सकते हो. ठीक है? So here physical change. Next is burning of fuel. Fuel का burn. Burning of fuel is a fast chemical change. Students, you know that burning of fuel is a chemical change and it is a fast, जल्दी होता है ये. Whereas rusting of iron is a slow chemical change. जो rusting of iron है, iron को जंग लगना, that is very slow process. Next is in chemical changes, new substance with different properties are formed. Students, you know that in chemical changes, जैसे ही chemical change होते हैं, a new substance with different properties are formed. Means जो properties substance की पहले होती है, change होने से पहले, change होने के बाद उसकी properties different हो जाती है, अलग हो जाती है. Okay? A new substance is with different properties is formed in chemical change. Next is true false. The first one is glowing of an electric bulb is fast change. Yes, it is true. Because जैसे ही आप switch on करते हो, bulb immediate glow कर जाता है. Deforestation is a reversible change. False. Deforestation. क्योंकि अगर आपने deforestation means forest को cut कर दिया है, trees को cut कर दिया है, तो हम दोबारा trees वहाँ पर नहीं लगा सकते. उसको लगाने के लिए हमें seed grow करना पड़ेगा. Okay, so deforestation is a reversible change. No, it is false. Burning of paper is a temporary change. False. क्योंकि एक बार paper burn हो जाता है, उसको हम दोबारा same position में, back position में नहीं ला सकते. It is a permanent change. Cutting of apple is a chemical change. It is also false. Because apple को जब आप cut करते हो, तब भी वो apple ही रहता है. Means physical change है ये. It's not chemical change. Making of fruit salad is chemical change. Fruit salad, fruit से fruit का salad बनाना, that is not a chemical change. Because उसमें कोई new properties formed नहीं होती, कोई new substance formed नहीं होता. That's why it is a physical change. So in this case, making of fruit salad is chemical change. It is false. Changing milk into curd is a physical change. Students, you know very well, when curd is formed from milk, then new substance is formed with different properties. That means it is a chemical change. So this statement is false. Clear? Now the next is tick the correct option. First is, which of the following can be considered as fast change? You have to tell in these four option which is fast change. Growth of child, students, you know that growth of child is slow, क्योंकि child की जो growth होती है वो slow होती है. Germination of seed, seeds को जब आप लगाते हो तो उसकी germination करने में भी काफ़ी दिन लग जाते हैं, seed के germinate होने में. Bursting of firecrackers, firecrackers, students, you know that जैसे ही आप firecrackers को fire लगाते हो तो एकदम से वो burst कर जाता है. It means it is a fast change. Cooking of food, और food को cook करने में भी time लगता है.
नॉर्मली 1 आवर भी लग जाता है. सो स्टूडेंट्स, फास्ट चेंज कौन सा हुआ? बर्स्टिंग ऑफ फायर क्रैकर्स. क्वेश्चन नंबर 2, इवेपोरेशन ऑफ वाटर. वाटर का इवेपोरेशन मीन्स इट इज़ अ फिजिकल चेंज. ओके, बिकॉज स्टूडेंट्स इन इवेपोरेशन ऑफ वाटर, जो वाटर है वो इवेपोरेट हो जाता है. ओके, और इट इज़ अ फिजिकल चेंज. बिकॉज नो न्यू सब्सटेंस इज फॉर्म्ड, कोई न्यू सब्सटेंस फॉर्म्ड नहीं होता. द नेक्स्ट वन इज, विच वन ऑफ दीज चेंज इज रिवर्सिबल चेंज. इनमें से कौन से ऐसे चेंज है जिनको हम दोबारा अपनी बैक पोजिशन में ला सकते हैं? बर्निंग ऑफ कैंडल, नो, बिकॉज कैंडल बर्न होने के बाद हम उससे दोबारा कैंडल नहीं बना सकते. इनफ्लेटिंग अ बैलून, स्टूडेंट्स इनफ्लेटिंग अ बैलून इट्स अ रिवर्सिबल चेंज, बिकॉज एक बार बैलून में अगर हम एयर फिल करते हैं तो जब जैसे ही उसकी एयर आउट होती है तो वो दोबारा अपनी सेम पोजिशन पे आ जाता है. सो आंसर इज इनफ्लेटिंग अ बैलून. बेकिंग ऑफ चपाती, चपाती बनाने के बाद हम उसको दोबारा उससे आटा नहीं बना सकते. ग्राइंडिंग ऑफ व्हीट ग्रेन्स इंटू फ्लोर, जैसे ही हम व्हीट ग्रेन से, व्हीट से गेहूं का फ्लोर बनाते हैं, गेहूं का आटा बनता है, तो उससे हम दोबारा व्हीट नहीं बना सकते. डैट मीन्स रिवर्सिबल चेंज इज इनफ्लेटिंग अ बैलून. नेक्स्ट 4 इज, विच वन ऑफ दीज इज एन इरिवर्सिबल चेंज. इरिवर्सिबल चेंज जो बैक पोजिशन में नहीं आ जा सकते. ग्रोथ ऑफ ए चाइल्ड, अगर स्टूडेंट्स की ग्रोथ होती है, सपोज अगर एक चाइल्ड है, चाइल्ड से यंगस्टर बनते हैं, यंगस्टर से एडल्ट बनते हैं, एडल्ट से ओल्ड पर्सन बनते हैं. सो ग्रोथ ऑफ चाइल्ड का हम इरिवर्सिबल मीन्स दोबारा फिर ओल्ड पर्सन से यंग चाइल्ड पे नहीं आ सकते. सो इट इज़ अ इरिवर्सिबल चेंज. क्लियर. स्ट्रेचिंग अ रबर बैंड, अगर हम रबर बैंड को स्ट्रेच करते हैं तो छोड़ने पर वो दोबारा फिर सेम पोजिशन पर आ जाती है. इवेपोरेशन ऑफ वाटर, वाटर इवेपोरेट हो जाता है और उसके बाद उसकी कंडेंसेशन हो जाती है तो दोबारा वो वाटर बन जाता है. फॉर्मेशन ऑफ आइस, वाटर से आइस बनती है और आइस मेल्ट होने के बाद दोबारा फिर वाटर बन जाता है. सो ऑल दीज 3 आर रिवर्सिबल, ओनली इरिवर्सिबल इज ग्रोथ ऑफ चाइल्ड. क्लियर. नाउ द नेक्स्ट वन एंड द लास्ट वन इज, अ पीस ऑफ पेपर अंडरगोज अ केमिकल चेंज. केमिकल चेंज, पीस ऑफ पेपर में केमिकल चेंज कब होता है? व्हेन इट इज कट, नो, बिकॉज कट होने के बाद वो पेपर का पेपर ही रहता है, कोई न्यू सब्सटेंस नहीं मिलता. फोल्ड होने के बाद भी कोई न्यू सब्सटेंस फॉर्म नहीं होता. रीशेप्ड इनटू अ पेपर टॉय. आंसर बर्न्ड, जब हम बर्न करते हैं, जलाते हैं. ओके, जब पेपर को बर्न किया जाता है, जलाया जाता है, देन न्यू सब्सटेंस मींस ऐश इज फॉर्म्ड. ओके, पेपर बर्न करने के बाद ऐश फॉर्म्ड होती है एंड ऐश इज न्यू सब्सटेंस. ओके, सो पीस ऑफ पेपर अंडरगोज ए केमिकल चेंज व्हेन इट इज बर्न्ड. ओके, सो विद दिस योर बुक एक्सरसाइज इज कंप्लीट. स्टूडेंट्स यू हैव टू नोट डाउन दिस बुक एक्सरसाइज इन योर साइंस बुक एंड साइड बाय साइड यू हैव टू ट्राई टू लर्न इट. थैंक यू, हैव अ नाइस डे.